Hello friends, welcome to the lecture series on the ancient history. And in this series, today is the last lecture that we are going to discuss on the ancient history. In ancient history, we will be today discussing about the Gupta period. The Gupta period, which starts somewhere around 300 AD to 800 AD. In this entire phase, we have discussed different dynasties, different parts of India, where it all started, where it all went, and finally we are into this last period, that is the Gupta period. Dear friends, Gupta period ki agar main founder ki main baat karun, if I talk about the founder of the Gupta period, it is Sri Gupta, who is the founder of the Gupta empire. But Chandragupta was the real founder. Chandragupta was the real founder of Gupta empire, though it was started by Sri Gupta, but it was later on, the consolidation was done by Chandragupta. Chandragupta, agar main baat karta hu Chandragupta ki, Chandragupta first ki, he had his matrimonial relationships with a Lichhavi princess, Kumara Devi, jiske sath iske matrimonial alliances the. And this Lichhavi princess, we can see this Chandragupta, an individual garlanding a lady, the Lichhavi lady, in the coins also. So this is important. That's why I'm telling you that Chandragupta and Lichhavi, aapas mein ke, they had their matrimonial alliances, and we can see this part in the coins also. The next individual of this Gupta empire was after Chandragupta, it was Samudragupta. Now he is also known as this Napoleon of India. So Samudragupta ko hum Napoleon bhi keh dete hain India mein, and his all military achievements are mentioned in the jitni bhi iski military achievements hain, those are mentioned by an individual named as Hari Sena in Prayag Prasasti. Prayag Prasasti. Now friends, what is this Prayag Prasasti? Agar main isko samjhaun aapko, so it is something like the Ashokan pillar. Ye Ashokan pillar tha. Ashokan pillar ke upar sabse niche Ashoka ne likha tha apne bare mein. Then this Samudragupta wrote about himself. Jo Ashoka ne individual tha, uska naam tha Gahapad. PAD Gahapad. And after this, Hari Sena wrote about himself, about the Samudragupta, his military achievement, and at the top of it is Jahangir. So these are the three individuals who are to be taken care of about this Ashokan pillar. So Ashokan pillar mein humare paas ye cheeze milti hai, and it is on the Allahabad pillar. Ye Allahabad pillar ke upar mentioned hai. So Hari Sena, Samudragupta, and it is this. Next important ruler is the Chandragupta second. C-H-A-N-D-E-R, Chandragupta second. Chandragupta second ke bare mein ek cheez sabse important yaad rakhiyega, he was given the title of Vikramaditya. Isko Vikramaditya ka title diya gaya tha, and there are only few individuals who have been given the title of Vikramaditya. And he had a daughter. The name of the daughter was Prabhavati Devi. Prabhavati Devi, who was married to an individual who was from Vakataka kingdom. Vakataka kingdom. And as she was married to this Vakataka kingdom, so Vakataka kingdom mein bhi uski death ho jati hai this individual ki, and after the death of this individual, the Prabha Devi used to take care of this Vakataka kingdom under the patronage of Chandragupta Maurya. So indirectly this Vakataka kingdom also became the part of Chandragupta second. So Chandragupta empire mein bhi Vakataka kingdom aapki jud jati hai, which is in the south. Another one more thing about this Chandragupta second, he defeated Shakas.
तो शाखास को खत्म कर दिया गया अब, जो हमारे फॉरेन रूलिंग रूलिंग ग्रुप्स, इफ यू रिमेंबर फ्रॉम द प्रीवियस लेक्चर्स दैट देयर वर फॉरेन रूलिंग ग्रुप्स एंड दोज फॉरेन रूलिंग ग्रुप्स वर डिफीटेड बाय द शाखास. सो शाखास ने उसको डिफीट कर दिया गया, ठीक है. एंड दिस एंटायर थिंग इज मेंशनड, दिस दिस मेंशनड द चंद्रगुप्ता मौर्य इज मेंशनड एज चंद्रा इन मेहरौली पिलर्स. मेहरौली पिलर्स में इसको एज ए चंद्रा मेंशन किया गया था. देयर वर वन मोर थिंग विच इज इंपॉर्टेंट और विच इज वेरी इंटरेस्टिंग विद रिस्पेक्ट टू चंद्रगुप्ता इज ही हैड 9 रत्नास इन हिज कोट. इन हिज कोट, ये इसके कोट में 9 रत्न थे. एंड दोज रत्न, दोज अमंग्स दोज 9 रत्न, वी जनरली वी कैन से दैट देयर आर 2 रत्न विच आर इंपॉर्टेंट. वन इज द अमर सिंह, अमर सिंह, एंड अनदर वन इज कालिदास. अमर सिंह जो था इंडिविजुअल, अमर सिंह ने एक चीज लिखी थी दैट इज द अमर कोश. अमर कोश, अमर सिंह ने अमर कोश लिखी थी विच इज डिक्शनरी ऑफ संस्कृत. यू कैन पुट इट संस्कृत डिक्शनरी. सो इट इज संस्कृत डिक्शनरी अमर सिंह, अमरकोश. कालिदास की अगर मैं बुक्स की मैं बात करता हूँ तो कालिदास हैव रिटन, बेसिकली कालिदास वॉज अ शिव फॉलोअर. सो इसने जो किताबें लिखी थी, द फर्स्ट थिंग दैट वी कैन हैव अ मेंशन विल बी अभिज्ञान, अभि जी वाई ए एन, अभिज्ञान शकुंतलम. अभिज्ञान शकुंतलम इज रिलेटेड टू द गंधर्व विवाह बिटवीन दुष्यंत एंड शकुंतला. दुष्यंत एंड शकुंतला के बीच में जो शादी हुई थी, गंधर्व विवाह हुआ था, उसके बारे में जो लिखा गया दैट हैज बीन रिटन इन अभिज्ञान शकुंतलम. दिस कालिदास इज ऑल्सो नोन एज द शेक्सपियर ऑफ इंडिया. एंड आफ्टर दिस अभिज्ञान शकुंतलम वी हैव मलवी, एम ए एल वी आई, मलविका अग्नि मित्रम. दिस मलविका अग्नि मित्रम, दिस इज अ लव स्टोरी बिटवीन मलवी, मलविका एंड द अग्निमित्रम. अग्निमित्रम, हु वॉज द अग्निमित्रम? अग्निमित्रम वॉज अ शुंग, शुंग डायनेस्टी से था अग्निमित्र. सो इट वॉज मलविका अग्निमित्रम. सो इट वॉज लव स्टोरी. नेक्स्ट इज कुमार संभव. कुमार संभव, नाउ व्हाट इज दिस कुमार संभव? कुमार संभव इज अ बुक और अ स्टोरी रिटन विद रिस्पेक्ट टू द बर्थ ऑफ चाइल्ड ऑफ ए शिव, और यानी कार्तिक की जो जन्म की कहानी है दैट हैज बीन रिटन इन कुमार संभव. नेक्स्ट इज मेघदूतम. ये सारी बुक्स फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट है. मेघदूतम, मेघदूतम इज अ बुक रिटन विद रिस्पेक्ट टू द मैसेजेस विच वॉज टेकन बाय द क्लाउड्स फ्रॉम यक्षिणी टू द अनदर पार्ट. सो मेघदूतम इज दिस. नेक्स्ट इज विक्रम उर्वशिया. विक्रम उर्वशिया, विक्रम उर्वशिया इज अ बुक रिटन विद रिस्पेक्ट टू द लव थीम ऑफ विक्रमादित्य दैट इज द चंद्रगुप्ता सेकेंड एंड उर्वशिया. और उर्वशिया और विक्रम के बीच में जो लव स्टोरी दैट हैज बीन मार्क्ड इन विक्रम उर्वशिया. एंड द लास्ट बुक दैट हैज बीन रिटन इज द रघुवंशम. रघुवंशम इज द बुक विच हैज बीन रिटन विद रिस्पेक्ट टू द दशरथ, दशरथ और अयोध्या, और अयोध्या के बारे में लिखा है. सो दीज आर द फ्यू बुक्स विच आर टू बी टेकन केयर ऑफ विद रिस्पेक्ट टू द कालिदास. अपार्ट फ्रॉम इट इन द गुप्ता एम्पायर वी सी देर इज अनदर इंडिविजुअल विच हैज टू बी टेकन केयर ऑफ दैट इज अ कुमार गुप्त. कुमार जी यू पी टी, कुमार गुप्त एंड स्कंद गुप्त. स्कंद गुप्त, वाई दिस कुमार गुप्त इज इंपॉर्टेंट? कुमार गुप्त इज इंपॉर्टेंट बिकॉज ऑफ नालंदा. ही ओपन्ड नालंदा यूनिवर्सिटी, नालंदा यूनिवर्सिटी. एंड वाई दिस स्कंद गुप्त इज इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स? संगत स्कंद गुप्त इज इंपॉर्टेंट बिकॉज ही इज ऑफ द इन्वेजन ऑफ हूनास. हुन थे, उन्होंने इन्वेड किया था. फॉर दैट पर्पज स्कंदगुप्त इज इंपॉर्टेंट. एंड सेकेंड थिंग इज मेंशन ऑफ सती. मेंशन ऑफ सती सिस्टम, सो सती सिस्टम हैज बीन मेंशनड ओवर हेयर. सो फॉर दिस पर्पज दिस स्कंदगुप्ता इज इंपॉर्टेंट. एंड दिस सती सिस्टम हैज बीन मेंशनड इन द ईरान पिलर्स. तो ईरान पिलर्स में ये आपकी सती सिस्टम इंपॉर्टेंट है. इफ आई टॉक अबाउट दिस
Polity of Gupta period, the main aspect of the Gupta period polity will be that this entire Gupta period, their pompous titles were given. Pompous titles matlab Raja di Raj and kings of the kings kind of titles were given. Pompous titles were given. Hereditary office were given. Once office was given to individual, his offsprings will also be holding the same office. And third most important thing was the guilds. Guilds were there. Now, what were these guilds? Some of the officials were paid not in cash but in the form of territory. Now, when these guild systems were formed, so it was kind of, as we have seen in the earlier classes also, there was a feudalism in the society. So society mein kahin na kahin feudalism banti gayi, aur jaise jaise feudalism banti gayi, waise waise aapki society mein ek naya matlab centralized administration to ho gaya, lekin local rulers ka bhi wahan pe bahut zyada indulgence hota gaya into the decision making of the king. So ye cheeze important hai with respect to this. And another thing that is important with respect to the polity of Gupta period, that is coinage problem. Now what is this coinage problem? We have learnt in the earlier lectures that Guptas were the people who issued maximum number of gold coins. Now friends, this doesn't show the prosperity of the dynasty. Ye dynasty ki prosperity nahi show karta ki जो डायनेस्टी है आपकी वो काफ़ी ज़्यादा प्रॉस्पर है. बिकॉज दिस गोल्ड कॉइन कैन नेवर बी यूज इन द स्मॉल ट्रांजेक्शन, दो इट कैन बी यूज इन द लार्जर ट्रांजेक्शन, बट इन स्मॉलर ट्रांजेक्शन इट कैन नॉट बी यूज. हेंस कहीं ना कहीं आपकी जो पूरी सोसाइटी थी, इट वॉज बियॉन्ड यू कैन से द रीच ऑफ द कॉमन मैन. हेंस इट वॉज देर वॉज अ कॉइनेज प्रॉब्लम ड्यूरिंग द गुप्ता पीरियड विच लेड टू द डाउनफॉल ऑफ द गुप्ता पीरियड. देर इज वन मोर थिंग दैट इज द फाहियान विच हैज टू बी रिमेंबर्ड. सी फ्रेंड्स, देर आर थ्री पार्ट. दैट इज द फर्स्ट पार्ट वॉज मेगास्थनीज. मेगास्थनीज वॉज अ चाइनीज ट्रेवलर हु केम टू इंडिया ड्यूरिंग द टाइम ऑफ चंद्रगुप्त मौर्य. And this, if I talk about this Fahiyan, it is with respect to Chandragupta too. Both are from different dynasties. एक कहीं हमारे पास मगध एम्पायर का है और एक हमारे पास कहीं सेंट्रल इंडिया का है. सो गुप्ता पीरियड चंद्रगुप्ता टू के टाइम फाहियान था जो इंडिया में आया था. फाहियान FAHIAN फाहियान था जो इंडिया में आया था. इसमें मेगास्थनीज था जो इंडिया में आया था. हम बाद में ये भी देखेंगे. अपार्ट फ्रॉम दीज टू देर वॉज ड्यूरिंग द कोर्ट ऑफ हर्षा आपके पास जो इंडिया में आया था, हिज नेम वॉज ह्यून सेंग. सो तीन चाइनीज पिलग्रिमेज थे, मेगास्थनीज, फाहियान एंड ह्यून सेंग. ह्यून सेंग जो आया था, ही केम ड्यूरिंग द कोर्ट ऑफ हर्षा. हर्षा के टाइम मेगास्थनीज आया था चंद्रगुप्त मौर्य एंड फाहियान चंद्रगुप्त टू. इन तीन चीजों को याद रखिएगा. सो फाहियान वॉज ड्यूरिंग दिस पार्ट. So this was a little bit, not little bit, but factual details related to the Gupta period. कि Gupta period में आपको किन किन individuals को याद रखना है, किन किताबों को याद रखना है, and what are the famous works of this. Next to this, we will be discussing about this Harsha. Harsha was the last ruler of India, Hindu ruler. Harsha was last Hindu ruler. सो हर्षा जो था वो लास्ट हिंदू रूलर था इंडिया का. ही वॉज डिफीटेड बाय चालुक्य रूलर, चालुक्य रूलर जो चालुक्य रूलर था जिसने इसको डिफीट किया था. चालुक्य रूलर पुलकेशिन टू इसने डिफीट किया था हर्षा को. हिज इनिशियल कैपिटल वॉज थानेशार और थानेश्वर वर. लेटर इट वॉज शिफ्टेड टू उज्जैन. बाद में इसको उज्जैन में इसने अपनी कैपिटल को शिफ्ट कर लिया था. ठीक है, नेक्स्ट इज हर्षा द डायनेस्टी. फ्रेंड्स, इट वॉज नॉट उज्जैन. उज्जैन में इसने अपने आप को शिफ्ट नहीं किया था. ही शिफ्टेड इट टू कन्नौज. जस्ट पार्डन मी फ्रेंड्स, कन्नौज में इसने अपनी कैपिटल को शिफ्ट कर लिया था. एंड अपार्ट फ्रॉम इट वी कैन ऑल्सो इज पुष्यभूति वॉज द नेम ऑफ हिज डायनेस्टी. पुष्यभूति वॉज द नेम ऑफ डायनेस्टी ऑफ हर्षा. हर्षा की डायनेस्टी का नाम पुष्यभूति था. अर्लियर हर्षा वॉज शिव फॉलोअर था. लेकिन जब यह ह्यून सेंग से मिला, व्हेन ही मेट विद ह्यून सेंग,
ही कन्वर्टेड हिमसेल्फ इनटू बुद्धिज्म. सो बुद्धा के बाद, अशोक के बाद, आपका हर्षा एक इंडिविजुअल था जिसने इस अपने आप को बुद्धिज्म में कन्वर्ट किया. सो बुद्धिज्म प्लेड, अगेन वी कैन सी बुद्धिज्म प्लेड अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन द फॉर्मेशन ऑफ इंडिया. इंडिया के फॉर्मेशन में बुद्धिज्म ने बहुत ज्यादा रोल प्ले किया है. सो हर्षा वॉज अनदर इंडिविजुअल हु वॉज कन्वर्टेड इन टू बुद्धिज्म आफ्टर ह्यूनसेंग. और यही चीज हमने यहां पर भी डिस्कस कर रहे थे, हर्षा, ह्यूनसेंग, फाहियान चंद्रगुप्त, मेगास्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य. ये कुछ चीज़ें हैं जो हमारी इंपॉर्टेंट थी. इसके अलावा ही रोट सम ऑफ द बुक्स एंड द नेम ऑफ द बुक्स इज प्रिया दर्शिका, अ बुक रिटन बाय हर्षा. सेकंड इज रत्नावली एंड थर्ड बुक विच इज रिटन वॉज नागनंदा थर्ड बुक. ही वॉज हैविंग अ कोर्ट पोइट एंड द नेम ऑफ द कोर्ट पोइट वॉज बाना भट्ट हु रोट हिज बायोग्राफी हर्ष चरित्रा. सो आफ्टर दिस व्हाट हैपन फ्रेंड्स, यहां तक तो हर्षा चलो खत्म हो गया. उसके बाद दीज ऑल इंडिविजुअल, दीज ऑल यू कैन से इंडियन डायनेस्टीज, दे वर सेपरेटेड इनटू डिफरेंट पार्ट्स एंड वी सी पलवाज इन द साउथ एंड चालुक्यास ऑफ बदामीज इन द डेक्कन. तो यहां पे हमारी पूरी की पूरी एंशियंट हिस्ट्री खत्म होती है. इन द नेक्स्ट लेक्चर सीरीज वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट द मिडिवल इंडिया. टिल दैट टाइम फ्रेंड्स, कीप स्टडिंग एंड स्टे फिट. थैंक यू वेरी मच.